वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त हम स्टूडेंट्स से टेस्ट ले रहे हैं, गर्ल्स स्टूडेंट्स हैं। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोनिया शाहिद है और मेरा ये दूसरा टेस्ट है, टाइपिंग टेस्ट। हाँ यस बेटा, ठीक है, शाबाश। टाइपिंग करना आप शुरू करें। आप लॉन्ग पे लिखेंगी बेटा, वेरी गुड। बाद में यस, ये क्वेश्चन पूछना मैं भूल गया हूँ। यस बेटा, आप टाइप करना मुकम्मल कर दें। यस, स्कोर हम दिखाएंगे बेटा, 1 मिनट। 49। अच्छा जी, 49 आपका स्कोर है बेटा। ये तो अभी कन्फ्यूज़न है, आपका स्कोर 50 से ऊपर होना चाहिए था। अच्छा, अभी नॉर्मल में भी नहीं, हम आपको शॉर्ट में मौका दे रहे हैं। इसको भी नोट रखें इसी तरह से। 49 हम 14 आपकी मिस्टेक्स हैं। शॉर्ट में चली जाएंगी, बिल्कुल शॉर्ट में। यस, शाबाश। ये जी एक चांस और दिया जा रहा है सोनिया शाहिद को। यस सोनिया शाहिद, फटाफट आप इसे कंप्लीट कर सकती हैं। $52। यस जी, यस बेटा, ये है। चलें आप इधर घूम जाएं जी, वेरी गुड, शाबाश बेटा, स्कोर आपका ठीक आ गया है। खैर बैठ जाएं जी, वेरी गुड। 52 स्कोर है बेटा, हम 52 ही लिखेंगे। पहला स्कोर हम आपका नहीं लिखेंगे, लेकिन शुरू में हम क्वेश्चन करना भूल गए थे। हम अभी आपसे क्वेश्चन करेंगे। मुझे सिर्फ ये बता दें कि माउस को किसने डेवलप किया है और कब? 64। हाँ जी, वेरी गुड, शाबाश। ठीक है बेटा, ये आपका स्कोर हम नोट कर रहे हैं। वेरी गुड, आपके पूरे नंबर आए हैं। थैंक यू बेटा।